गाड़ी चली है 2,30,222 किलोमीटर। गाड़ी है स्कोडा लॉरा और अभी तक जो है तो रियर बुशिंग अभी तक नहीं हुई है गाड़ी की, कंपनी की ही जो है तो अभी तक लगी हुई है। तो आज हम इसकी टोटल रियर बुशिंग करने वाली है पीछे की। इसमें पीछे से बहुत खड़खड़ नॉइस आ रहा है इसके अंदर, और इसकी बैलेंस रॉड के बुश वगैरह, ब्रेक पैड सब खत्म हो चुके हैं। लिंकेज जो है तो देख सकते हो आप, इसका लिंकेज जो है तो पूरी तरीके से टूट गया है। देखिए लेफ्ट साइड का जो है तो लिंकेज टूट गया है, क्योंकि लेफ्ट साइड में जो है तो गाड़ी ज़्यादा पटकती है। ये देखिए खड़खड़ हिल रहा है पूरा। इसकी टोटल बुशिंग करने वाले हैं हमारे रियर बुशिंग, और कितने की है, इसका कॉस्ट कितना है, टोटल आपको बताएंगे इस वीडियो में। कौन सी कंपनी की है और किस तरीके से पिटाई जाती है। ये देखिए पीछे का बुश देख सकते हो आप, कैंची का पूरी तरीके से फूट गया है। पीछे से बहुत खड़खड़ खड़खड़ जो है तो इसके अंदर नॉइस आ रहा है गाड़ी चलाने के बाद कच्चे रास्ते के ऊपर। और ब्रेक पैड की भी कंडीशन देख सकते हो आप, सिर्फ 10% बचा हुआ है ब्रेक पैड। इसको जो है तो ब्रेक पैड और डिस्क रूटर भी रिप्लेस करना पड़ेगा। ये इसकी कैंची वगैरह जो है तो हमने बाहर खोल ली है। इसके पूरे रॉड आते हैं, बैलेंस रॉड। ये टोटल बुशिंग करेंगे हम और इसका कॉस्ट बताएंगे आपको कितना है क्या है। ये देखिए बुश पूरा टूट गया था ये अंदर का, और गाड़ी में इतना नॉइस आ रहा था जैसे बैलगाड़ी खड़खड़ करती है, उस तरीके से नॉइस आ रहा था। इसका जो है तो हमने बुशिंग किट लाया हुआ है, इसका बुशिंग किट लाया हुआ है। ये देखिए इसका कॉस्ट देख सकते हो आप, 5,800 रुपये इसके ऊपर MRP है। डिस्काउंट करके 200-300 रुपये डिस्काउंट हो जाते हैं। और इसके अंदर देखिए पूरे जितने भी रॉड है पीछे के सस्पेंशन के, सभी के बुश आते हैं। बैलेंस रॉड के ब्रैकेट भी मिलते हैं इसके अंदर। ये देखिए इस तरीके के बुश होते हैं। इनको जो है तो प्रेस के ऊपर जाकर प्रेस करके लाना पड़ता है। ये देखिए ये बैलेंस रॉड के बुश हो गए, और ये बाकी जितने भी सस्पेंशन के रॉड है ये उनके बुश है, अपर आर्म, लोअर आर्म, नीचे के नक्कल के। ये टोटल इस तरीके की बुशिंग होती है, और इसको ले जाकर जो है तो प्रेस करके लाना पड़ता है। ये देखिए ये पुरानी बुशिंग है, इसको जो है तो हम प्रेस के ऊपर जाकर प्रेस करके लेकर आ जाएंगे और फिर आपको बताएंगे। ये देखिए पुश प्रेस के ऊपर से जो है तो आ चुके हैं हमारे। ये देखिए इस तरीके से प्रेस करना होता है उनको। इसका तकरीबन खर्चा एक बुश का 70 से 80 रुपये एक बुश का लेता है प्रेस वाला। तो ये सभी बुशों का जो है तो काउंट करके जो है तो तकरीबन 1,001 रुपये के लगभग चल जाता है पूरा लेबर उनका बुशिंग का, प्रेस वालों का। और शॉकअप जो है तो इसके अच्छे, ऑयल वगैरह कुछ छोड़े हुए नहीं है, और गाड़ी बेचने के हिसाब से जो है तो कस्टमर काम करा रहा है, तो उस हिसाब से जो है तो ये ब्रेक पैड भी वही रहने देना है इसको, और डिस्क रूटर भी वही रहेंगे। बाकी जो है तो फिटिंग हो जाएंगी इसकी। ये देखिए बाकी टोटल फिटिंग हो चुकी है हमारी। तो 5,800 रुपये का बुशिंग किट, 1,000 रुपये बुश प्रेसिंग के, और तकरीबन इसका लेबर चार्ज जाएगा 2,500 से 3,000 रुपये। तो इस तरीके के जो है तो लॉरा की पीछे की पूरी टोटल बुशिंग हो जाती है। फिर भी इसमें जो है तो पीछे के शॉकअप नहीं डाले हुए, ब्रेक पैड नहीं रिप्लेस किए हुए, न ब्रेक रूटर रिप्लेस किए हुए, ये सभी जो है तो पुराने। सिर्फ इसमें जो है तो बुशिंग नहीं भी डाले हमने, और बैलेंस रॉड के बुश और 2 लिंकेज, ये चीज़ें ही नहीं डाले। तो तकरीबन इसे 12 से 13,000 रुपये खर्चा आता है। और उसके बाद इसका रियर का अलाइनमेंट करना पड़ता है, जब टायर जाकर सीधा होता है, नहीं तो आउट रहता है टायर। इसको पीछे भी अलाइनमेंट आता है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, फॉलो करें। थैंक